हेलो एवरीवन, कैसे हो? आई होप तुम अच्छे होगे। मैं भी बिल्कुल बढ़िया हूँ। अभी देखता हूँ कि वीडियो कैसा बन रहा है, क्योंकि सब चीज़ ट्राई कर लिया बट सारा मैटर आके फंस रहा है उस पे, माइक पे। क्योंकि देखना है कि माइक का क्वालिटी कैसा आ रहा है और कैसा नहीं। ये मेन रोड पे जाने के बाद पता चलेगा। मेन रोड पे जा रहा हूँ और वहाँ ट्रैफिक का नॉइस चेक करना है कि माइक में कितना कैप्चर कर रहा है नॉइसेस वगैरह, उस हिसाब से देखा जाएगा। भी सारा जाम। अब हम लोग आ गए मेन जाम में। इसमें देखना है कि वॉइस कैसा क्लियर आ रहा है मेरा और ट्रैफिक का, क्योंकि बहुत सारा माइक चेक कर लिया हूँ मैं। लगभग 2-3 माइक, बहुत तो नहीं कहूँगा लेकिन 2-3 माइक मैंने चेक कर रखा है कि कौन सा बेहतर रहेगा मोटो ब्लॉगिंग के लिए। और तीसरा 2 माइक को मैंने चेक किया है, माउनो और एक बोया बाई एमॉन। दोनों में नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है, बट तीसरा माइक यूज़ कर रहा हूँ ब्लूटूथ वाला। इसका देखता हूँ कैसा क्वालिटी है, क्या है। तो वीडियो में बने रहो भाई। तो देखते हैं अभी वॉइस क्लियर कितना आ रहा है, कितना नहीं। ये रूम पे जब पहुंचूंगा, वीडियोस देखूंगा या फिर एडिट करने बैठूंगा तो पता चलेगा कि नॉइस का कितना प्रॉब्लम है, क्या है। अभी तो फिलहाल मैं निकल गया हूँ छपरा का पूरा मेन ट्रैफिक एरिया में। और ट्रैफिक में माइक का क्या क्वालिटी निकल के आ रहा है ये चेक करना है मुझे। अब थोड़ा और आगे से बाइक को यू टर्न लूँगा, इनफ है इतना। अब बाइक ऐसे यू टर्न लूँगा। तो वीडियो में बने रहो भाइयों। अभी नया नया चैनल स्टार्ट किया हूँ मैं। बोलना क्या है, थोड़ा सा वो रहता है मन में कि क्या बोला जाए क्या नहीं बोला जाए फ्लुएंटली, बट धीरे धीरे आदत आ जाएगी कि क्या बोलना होता है। बस ये है कि वीडियो कंसिस्टेंट आएगा, उसमें कोई वो क्वेश्चन मार्क नहीं है। और भाइयों एक रिक्वेस्ट रहेगी आप लोगों से कि आपका भाई का चैनल है, थोड़ा सपोर्ट और प्यार दिखाओ यार। लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। और हाँ यार, बेल आइकन दबाना ना भूलना, जिससे लेटेस्ट अपडेट आते रहेंगे। हम लोग अपने रूम वाले रास्ते पे निकल गए हैं चेक करने ये कि अब माइक का क्वालिटी क्या इन्हांस होके आता है, निकल के आता है, ये चेक करना ज़रूरी है। देन उसके बाद ही पता चलेगा कि ये माइक बेटर है या अनबेटर, जिसको ठेठ भाषा में कहें तो खराब। ये वीडियो देखने के बाद पता चलेगा कि इसका क्या क्वालिटी निकल के आ रहा है। और मैं अपना मोटो ब्लॉग फ़ोन से शूट करता हूँ, अभी कैमरा नहीं लिया हूँ। अभी कैमरा का बजट नहीं है, बजट जैसे जैसे होगा ले लूँगा, उसमें कोई फटबट नहीं है। बस बजट बन जाए उसके बाद। और अपने रूम पे आ गया मैं।